अगले इस वीडियो में कुछ लोग एक लड़के का बर्थडे मनाने जंगल के अंदर जाते हैं और वहां पर जाकर केक काटने लगते हैं। पर जो ही वो लड़का केक की कटिंग करता है और एक पीस उठाता है, तभी वहां पर एक बिना बुलाए मेहमान बंदर आ जाता है और सीधा केक को उठाकर सीधा पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है। अब भाई जब जंगल में जाकर केक कटिंग करोगे तो पार्टी के अंदर जानवर भी तो शामिल होंगे ही ना।